जय हिंद दोस्तों। उम्मीद है आप लोग बहुत ही बढ़िया हो। मैं आप लोगों का दोस्त एक सौ फिर दोस्त मंडल। दोस्तों, बहुत दिन बाद मैं वीडियो डाल रहा हूँ। थोड़ा बिजी हो गया था और तबीयत ठीक नहीं था, इसलिए मैं वीडियो नहीं डाल पाया। इसके लिए सॉरी। और दोस्तों, आ, आज चीज़ के लिए मैं मेनली वीडियो बना रहा हूँ। मैं रेलवे ग्रुप डी के ऊपर कोई भी वीडियो नहीं बनाया। तब भी हमारा जो प्री डिफेंस एकेडमी जो एकेडमी है, ये सिर्फ काम करता है डिफेंस एग्ज़ाम और रेलवे एग्ज़ाम के लिए। सबको पता है इसके लिए। पिछली बार जब रेलवे का एग्ज़ाम आया था 2011 में, 12 में, 13 में, 14 में, मतलब पिछले जो रेलवे ग्रुप डी आया था, उसमें हमारा घर के आसपास बहुत सारा मेरा भाई लोगों का फ्रेंड का सर्विस मिला। पर इस बार जब आईटीआई उसके साथ अटैच किया था और फॉर्म का जो कीमत है उसका बोला था 500 रुपीज़। उस टाइम मैं बहुत नाखुश था, क्योंकि एक गरीब घर का बंदा को कैसे 500 रुपीज़ वो डाल सकते हैं। ऐसे ही एक तैयारी होने के लिए पूरा साल लग जाता है। ज़्यादा से ज़्यादा बंदा वो खुद थोड़ा बहुत काम करके ट्यूशन लेके पढ़ाई करते हैं। मुझे मालूम है, क्योंकि मेरे पास बहुत सारा बंदा आता है और उसके बाद एक फॉर्म फिलअप करने के लिए 500 रुपया, 500। और एक चीज़ सोचिए, ग्रुप डी का फॉर्म है, इसलिए मैं खुश नहीं था और मैं इसके लिए ग्रुप डी के ऊपर कोई भी वीडियो नहीं बनाया। अभी जो नया न्यूज़ आया, अभी सब लोग ग्रुप डी के लिए अप्लाई कर सकते हैं, सिर्फ 10th का पास होने के हो जाएगा, तो उसका कोई और प्रॉब्लम नहीं है। तो इसलिए अभी लग रहा है यार, हमारा जो दोस्त लोग है उसको साथ बात कर सकते हैं इस बारे में। दोस्तों, रेलवे हमारा डिफेंस एकेडमी में सबसे ज़्यादा जो जॉब मिला है वो डिफेंस के ऊपर। दूसरा जो सबसे सेकेंड लार्जेस्ट जो जॉब मिला है, गवर्नमेंट जॉब मिला है, वो रेलवे के ऊपर। रेलवे के लिए दोस्तों बहुत बढ़िया है, पर जो एग्ज़ाम टाइम दिया है बहुत शॉर्ट टाइम है, मतलब बहुत कम टाइम के अंदर ये एग्ज़ाम है। इसका जो सिलेबस है भास्ट है, आपको मालूम है। अभी एडिशन किया है कंप्यूटर। कंप्यूटर तो आपका पक्का आपका जो 9 10th का 10th तक जो आपका सिलेबस है, गवर्नमेंट स्टेट गवर्नमेंट का, सेंट्रल गवर्नमेंट का जो 10th का जो कंप्यूटर वगैरह जो सिलेबस है उसके अंदर ही आएगा। और जो सेंट्रल गवर्नमेंट का सॉरी दूसरा जो सब्जेक्ट है मैथ के लिए, लगभग आपको 60 क्लास लगेगा। जो वीक है, जो थोड़ा बहुत मैथ उसको आ गया है, उसको 54 के आसपास क्लास चाहिए। तो दोस्तों, इतना कम टाइम में इतना कैसे कर सकते हैं? जनरल साइंस है, तो इसलिए आपको क्या करना पड़ेगा। अभी आप जैसे क्लास 10 के लिए तैयार करते हो ना, आपका बहुत प्लानिंग से, मतलब प्लानिंग के साथ, और हर दिन 2 से 3 4 चैप्टर कंप्लीट करना चाहिए। मैथ का बहुत इजी है, आपका पता है। और जिसको मैथ नहीं आता है उसको तो सबसे बढ़िया प्रॉब्लम का सम्मुखीन होना पड़ता है मैथ के ऊपर। हमारा एकेडमी में जो आना चाहते हो, वेस्ट बंगाल का हो, बाहर का हो, जल्दी जल्दी आ सकते हो, क्योंकि हम लोग 1 तारीख से ये जो कोर्स है ये शुरू कर रहे हैं। पहले तो है जो आवासीय जो कोर्स है इस बैच का, वो 1 मार्च से शुरू होगा। आपका मालूम है, जो बंदा फ़ोन किया था हमारा, 26 तारीख हमारा एडमिशन का लास्ट डेट था, तब भी हमारा सर, जो हमारा ओनर है सर, वो बोला और कुछ दिन इसका बढ़ेगा, मतलब 30 तारीख तक हो सकता है। बहुत सारा बंदा भी मुझे बोला था, सर थोड़ा और टाइम बढ़ाइए। पर ये हम अकेले नहीं कर सकते, ये एक बोर्ड है हमारा, तो सब लोग मिल के करते हैं। और एक चीज़, आपका लगभग 2 महीना भी टाइम मिल जाएगा, 3 महीना भी मिल जाएगा, तो एक उम्मीद कर सकते हैं। थोड़ा बहुत भाई हमारा जो इधर आए हैं वो लोग को थोड़ा बहुत सिखा सकते हैं और उन लोगों को सर्विस भी मिल सकती है। इसलिए तो दोस्तों, जिसका घर अभी भी वेस्ट बंगाल का किसी भी हिस्सा में है, जिसका घर असम में है, जिसका घर
त्रिपुरा में है वो जल्दी जल्दी चले आओ। जो बांग्ला वाला जो बैच है वो ऑलरेडी शुरू है, हिंदी वाला जो बैच है वो अभी शुरू हो रहा है फिलहाल, इसलिए भी आ सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, एकदम शुरू है। बांग्ला में थोड़ा बहुत मेरा भी हेल्प होगा क्योंकि मेरा जो मदर टंग है वो बांग्ला है, इसलिए थोड़ा अच्छा होगा। जो आना चाहते हो जल्दी जल्दी चले आओ, क्योंकि सक्सेस सबको नहीं मिलता। जो सक्सेस के पीछे भागता है उसको तो सक्सेस नहीं मिलता। सक्सेस आपका जो श्रम है वो इतना बढ़िया होना चाहिए, इतना आपका साफ होना चाहिए जो सक्सेस आपका पीछे भागे। सिर्फ एक काम हो सकता है, आप लगन से तो दिल लगा के पढ़ाई करोगे और एक 2 महीना आपका ज़िंदगी का सबसे बेहतरीन चीज़ दिला सकते हैं। एक सर्विस आपका पूरा ज़िंदगी बदल सकते हैं दोस्तों। इसलिए जो वेस्ट बंगाल के हर हिस्सा से है, खास करके मैं मिदनापुर गया था। मिदनापुर में बहुत बहुत अच्छा लगा मुझे, इतना इतना बढ़िया लगा, उसके ऊपर मैं एक वीडियो बनाएंगे क्या क्या हुआ उधर। बहुत अच्छा लगा दोस्तों, बहुत मुझे प्यार मिला आप लोगों से, इसलिए बोल रहा हूँ सिर्फ वीडियो देख के कुछ ज्ञान हो सकता है, बस सक्सेस मिलने के लिए आपका परफेक्ट एजुकेशन चाहिए। और परफेक्ट एजुकेशन दोस्तों वीडियो से नहीं भी हो सकता, क्योंकि जब आप वीडियो देखोगे उसके साथ उसका बगल में दूसरा कोई भी वीडियो आ जाएगा और एक सीक्वेंस में नहीं होता। तो एजुकेशन एक सीक्वेंस होना चाहिए, तो सीक्वेंस नहीं आएगा तो आपका सर्विस मिलना बहुत टफ है दोस्तों। तो उम्मीद करता हूँ आपका भी सक्सेस मिले, बहुत बढ़िया इस बार मौका मिला है और इसको ये मौका को मत गवाइए, क्योंकि इसके बाद शायद जब आएगा एसएससी उस टाइम पक्का शायद होगा आईटीआई और उस टाइम प्रॉब्लम होगा। आज जो आईटीआई करेगा वो नहीं कह सकते आफ्टर 3 इयर्स बाद क्या रूल्स आएगा, इसलिए आईटीआई का के लिए 1 लाख के आसपास जो खर्चा है वो तो हर बंदा को पास नहीं भी हो सकते। तो इसलिए दोस्तों उम्मीद करता हूँ आप लोग ध्यान से पढ़ाई करो, बहुत जोश लगा के पढ़ाई करो। जिसको हमारे एकेडमी में आना है, प्री डिफेंस एकेडमी में, डिस्क्रिप्शन में उसका फ़ोन नंबर मिल जाएगा। तब भी मैं बोल रहा हूँ हमारा फ़ोन नंबर 7478465001 और सेम नंबर एक एंड में 4 है, 7478465004। दोस्तों जितना जल्दी आप लोग आओगे उतना जल्दी मुझे मौका मिलेगा आप लोगों को सेवा करने का, और कोशिश करेंगे हम और आप दोनों मिल के एक सक्सेस करियर बनाने के लिए आपका। और दोस्तों आपका भी कोई भी जानकारी चाहिए तो आप कमेंट में ज़रूर डाल सकते हो और हमारा फ़ोन करके भी पूछ सकते हो। पर दोस्तों ज़्यादा से ज़्यादा आप कमेंट करो और ओनली एडमिशन जो हेल्पलाइन बोला है इसमें एडमिशन के लिए कॉल करो, क्योंकि एक ही चीज़ पूरा दिन में एक ही क्वेश्चन मेरा 200 से 300 आता है, इसलिए बहुत दिक्कत आता है दोस्तों। और फ़ोन जिसको ओनली अर्जेंट है वो फ़ोन के कॉल लगा के बोलो जिस सर मुझे सर से बात करना है दोस्तों आपके पास कोई भी अपडेट होगा तो आप मुझे भेज सकते हो। जैसे एक बंदा मुझे एसएससी के लिए एक अपडेट दिया था, उसके लिए उसका थैंक्स। और जो बंदा अभी भी मिदनापुर में नहीं आ पाया, मुझे बहुत सारा बंदा फ़ोन किया था, इसके पास एक ही रिक्वेस्ट है दोस्तों, आप लोग मेरा ऑफिस में आ जाइए। ये कलकत्ता है, एकदम जो सियालदह स्टेशन है उसके नज़दीक में है, बारीपुर रेलवे स्टेशन उसके बगल में ही हमारा एकेडमी है। और स्टेशन से बीचों बीच कोई भी प्रॉब्लम होगा फ़ोन ज़रूर कर दीजिए। एक चीज़ हम लोग सिर्फ जो मेडिकल फिट है, ओनली जो मेडिकल फिट है उसके हम लोग एडमिशन करते हैं। जो मेडिकल अनफिट है उसके लिए सॉरी दोस्तों, क्योंकि मेडिकल जो फिट नहीं होगा वो तो नहीं हो सकते। जो एसएससी रेलवे ग्रुप डी इसके लिए कलर ब्लाइंड जरूरी है, कलर ब्लाइंड जिसको होगा उसको भाई साहब नहीं ले सकते हम, इसलिए आपको थोड़ा मेडिकल भी चेक करना जरूरी है। और सिर्फ ये हम लोग ही ओनली प्री डिफेंस एकेडमी में नहीं हो सकता। चलो उम्मीद करता हूँ बहुत बढ़िया लगा,
और किसी का अच्छा लगा है तो प्लीज़ एक लाइक कर दीजिए। और हमारा जो नया मेहमान है उसके पास रिक्वेस्ट है दोस्तों, हमारा चैनल बहुत बहुत ही छोटा है, प्लीज़ हमारा चैनल को सब्सक्राइब करिए और बगल में जो बेल वाला आइकन है वो घंटे को बजा दीजिए। तो सब बढ़िया रहो। जय हिंद, जय भारत।